क्या आप इस लकड़ी के टुकड़े को इस पहेली में डाल सकते हैं? देखने में तो ये बहुत ही इजी लगता है। हमें ये लगता है कि इस टुकड़े को अगर हम सही तरीके से लगा दे तो ये राउंड टुकड़ा इसमें फिट हो जाएगा। अगर आप भी इस तरीके से सॉल्व करने की सोच रहे हैं तो इन टुकड़ों को ध्यान से देखिए। अगर आप इन टुकड़ों को निकाल के इस राउंड टुकड़े को रख के सभी टुकड़ों को रीएडजस्ट करने की कोशिश करेंगे तो आप कितना भी कोशिश कर लें लेकिन ऐसा करना बिल्कुल पॉसिबल नहीं होगा, क्योंकि इस पजल को सॉल्व करने का ये तरीका बिल्कुल गलत है। दरअसल ये पजल आपके दिमाग के साथ खेलता है। इसे सही से सॉल्व करने के लिए स्ट्रेट माइंड से नहीं बल्कि उल्टे दिमाग से सोचने की जरूरत है। दोस्तों ये जरूरी नहीं कि बीच में गोल आकार बने तभी हम इस गोल टुकड़े को रख सकते हैं। सभी टुकड़ों के कटे हुए साइड को इस प्लेट के कोने की तरफ करके रखना है। अगर आप सारे टुकड़ों को सही तरीके से रख लेते हैं तो इस गोल टुकड़े को बहुत ही आसानी से रख पाएंगे।